रोजाना ताज़ा खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। दिल्ली में बारिश संभव, जानिए अगले 24 घंटों में कहां-कहां होगी बारिश। मानसून केरल में प्रवेश करने के साथ ही मुंबई में करीब पहुंच चुका है। मुंबई समेत देश के कई शहरों में जमकर बारिश हो रही है। अगर अगले 24 घंटों की बात करें तो केरल और विदर्भ समेत दक्षिणी छत्तीसगढ़ और दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश के कुछ एक हिस्से में मध्यम से भारी बारिश के आसार दिखाई पड़ रहे हैं। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक दक्षिणी कोंकण और गोवा एवं तटीय कर्नाटक में भी कई इलाकों में तेज बारिश होने की संभावना है। दिल्ली में भी बारिश के आसार। केरल के अलावा मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, ओडिशा, झारखंड, जम्मू कश्मीर एवं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड तथा पश्चिम बंगाल समेत पूर्वोत्तर भारत के बाकी हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। दूसरी ओर पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, उत्तर प्रदेश एवं बिहार और दिल्ली में धूल भरी आंधी या बारिश की पूरी संभावना है। पिछले 24 घंटों में यहाँ हुई बारिश। पिछले 24 घंटों की अगर बात करें तो केरल, विदर्भ, पूर्वी मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश के कुछ एक हिस्सों में बादल जमकर बरसे हैं। इसके अलावा तटीय ओडिशा, पश्चिम बंगाल और पंजाब समेत हिमाचल प्रदेश के कुछ एक हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। मुंबई और गुजरात के भी कुछ हिस्से बारिश से सराबोर हैं।